बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू पाकिस्तान सिंध विद न्यूज़। नाजरीन, आज 10 अगस्त जुमारात के दिन और आने वाले मज़ीद 3 से 4 रोज़ तक मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा और मज़ीद कौन कौन से इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश और तेज़ आंधी का इम्कान, और बड़ी खबर की बारिशों के लंबे चौड़े सिलसिले मुल्क में कब शुरू होंगे। बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। बहुत शुक्रिया। ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक नया मगर महदूद सिलसिला आज मुल्क के बालाई और वसी इलाकों में फैलेगा, जिसकी वजह से शुमाल मशरकी और बालाई और बाज़ वसी इलाकों पर खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और शुमाल मशरकी बलोचिस्तान के इक्का दुक्का इलाकों में बारिश का इम्कान, जबकि वसी और जनूबी पंजाब और बलोचिस्तान और सिंध के दीगर बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। याद रहे कि 14-15 अगस्त से बारिशों की शिद्दत में इजाफा होगा, जिसकी वजह से मुल्क के बहुत से इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। ताहम आज सियालकोट, नरवाल, लाहौर, कसूर, गुजरांवाला, गुजरात, मणि भावलदीन, सरगोदा, फैसलाबाद, झंगल, लिया, बखर, रावलपिंडी, अटक, चेलम, चकवाल, खिता पटवार के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का इम्कान। पंजाब के दीगर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहने, तेज़ हवाओं जकड़ने का इम्कान। वज़ीरिस्तान, कोहिस्तान, नौशहरा, सवाबी, मर्दान, पेशावर, मालाकुंड और बालाकोट समेत एबटाबाद में बारिश का इम्कान, जबकि बलूचिस्तान के साहिली इलाकों में तेज़ हवाएं चलेंगी। खुशदार ज़ोब में बारिशों का इम्कान। कराची समेत सुबह सिंध के साहिली इलाकों में हल्की बारिश मुतवक्का, दीगर इलाकों में तेज़ हवाएं चलने का इम्कान है। जी नाज़रीन, हम सिर्फ अपडेट देते हैं, बाकी होगा वही जो मंजूरी अल्लाह पाक को होगा। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।